أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبارك بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وقال الله عز وجل: فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بھائیو، بزرگو، دوستو، میرے ہم سفر نوجوان ساتھیو، یہ مہینہ عربی مہینوں کے اعتبار سے آخری مہینہ ہے، اور عربی مہینوں کے سال کے اعتبار سے یہ سال کا آخری مہینہ ہے. سال کے پہلے مہینے کے ساتھ بھی اسلامی نقطہ نظر سے کچھ اہم واقعات ہوئے ہیں اور کچھ ہونے والے ہیں، اور سال کے آخری مہینے میں بھی اہم واقعات ہوئے ہیں، بلکہ اہم دینی فریضہ اسی مہینے کے اندر ادا کیا جاتا ہے، اور وہ اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں سے ترتیب کے اعتبار سے آخری فریضہ ہے، وہ حج ہے. ترتیب عملی اعتبار سے بھی اور ویسے الفاظ کے اعتبار سے بھی. جب ہم حدیث پاک کو سنتے پڑھتے ہیں تو بنی الاسلام علی خمس: شہادت اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبد و رسول، و اقام الصلاۃ، و ایتاء الزکاۃ، و صوم رمضان، و الحج. الفاظ کی ترتیب بھی آخری آتی ہے، اور ایک مسلمان جب ارکان اسلام پر عمل کرتا ہے تو عمل کے اعتبار سے بھی تقریباً اس کی ادائیگی کا وقت آخری آتا ہے. اس لیے کہ بالکل ابتدا میں وہ کلمہ شہادت پڑھے گا تو مسلمان ہو جائے گا، اور چاہے پیدائشی مسلمان ہو چاہے بعد کا مسلمان ہو، تو مسلمان ہونے کے فوراً بعد نماز کا خطاب ہوتا ہے، اقیم الصلاۃ. پھر یہاں سے آگے بڑھا تو زکوٰۃ اور روزے میں کبھی ترتیب آگے پیچھے ہو سکتی ہے، اس لیے کہ مالدار ہر مسلمان ہو جائے ایسا کوئی ضروری نہیں، لیکن ہر مسلمان کو اللہ پاک اگر زندگی لمبی دیں گے تو وہ بالغ ضرور ہوگا، 15 سال تک پہنچ گیا تو بالغ ہو جائے گا. تو بلوغت کے فوراً بعد جیسے نماز فرض ہو جاتی ہے ایسے ہی روزہ بھی فرض ہو جاتا ہے، لیکن حج ابھی فرض نہیں ہوگا، حج فرض ہونے کے لیے کچھ شرطیں ہوں گی. اسی طریقے سے زکوٰۃ، زکوٰۃ بھی ہر مسلمان پر فرض ہو جائے ایسا کوئی ضروری نہیں ہے،
शर्त पाई जाएगी तो ज़कात होगी। और आम तौर पर यह होता है कि जिस आदमी पर ज़कात फ़र्ज हो जाती है, आम तौर पर ऐसे ही आदमी पर फिर हज भी फ़र्ज होता है। तो पहले ज़कात फ़र्ज हो जाएगी, फिर हज फ़र्ज हो जाएगा। लेकिन ऐसा मुमकिन है कि बंदे के ऊपर पहले हज फ़र्ज हो गया, उसके बाद ज़कात फ़र्ज हो गई। फ़र्ज़ कीजिए एक मुसलमान ने रमज़ान मुबारक के रोज़े रखे और रोज़ा रखने के फौरन बाद रमज़ान मुबारक में ही या शव्वाल में ही या रमज़ान से कुछ पहले ही, यानी ज़िलहिज्जा से इतना पहले कि साल न गुज़रा हो, यह बंदा अचानक मालदार हो गया। अचानक मालदार किसी भी वजह से हो सकता है, किसी ने इसको इतना माल हदिया कर दिया जिस पर हज फ़र्ज़ हो जाता है, ज़कात फ़र्ज़ हो जाती है, या इसका बाप मर गया तो वरासत में इसको इतना माल मिल गया जिस पर ज़कात भी फ़र्ज़ होती है, हज भी फ़र्ज़ होता है। मान लीजिए रमज़ान या रमज़ान से आगे पीछे ये बंदा मालदार हो गया, और ये मालदार होने के बाद इसको ये उम्मीद है कि ये माल ज़िलहिज्जा में भी मेरे पास रहेगा, तो ऐसे आदमी पर हज फ़र्ज़ हो जाता है। वैसे पहले फ़र्ज़ नहीं होता है, ये तो इन दिनों में शवाल के बाद फ़र्ज़ होता है, लेकिन वह इल्ला माशाल्लाह अचानक माल ज़ाया हो जाए, जैसे अचानक माल मिलता है ऐसे ही अचानक माल ज़ाया होता है। वरना रूटीन तो ये है, जब मालदार हो गया तो फिर मालदार चलता रहेगा। तो ऐसा मुमकिन है कि बंदे पर पहले हज फ़र्ज हो जाए, उसके बाद ज़कात फ़र्ज हो जाए। यह तरतीब हम ये नहीं कह सकते, लेकिन अल्फाज की तरतीब वही है कि पहले ज़कात फ़र्ज और बाद में हज फ़र्ज। लेकिन ज़कात की फ़र्जियत के लिए होलाने होल शर्त है, साल गुजरना शर्त है। इस बंदे के पास रमज़ान में या शव्वाल में माल आ गया, तो शव्वाल में अगर माल आ गया तो यह हज के महीने हो गए, अल हज अशहुर मालूमात, हज के महीने मुतय्यन हो गए हैं। पहले में आज से चंद साल पहले रमज़ान के बाद उम्रे का वीज़ा भी नहीं मिलता था, अब तो चंद सालों से शव्वाल में उम्रे का वीज़ा मिलना शुरू हो गया, वरना पहले उम्रे का वीज़ा नहीं मिलता था, हज की तरतीब बन जाती थी, इसलिए पहले उम्रे का वीज़ा नहीं मिलता था। अगर कोई बंदा शव्वाल में मालदार हो गया, हज इस पर फ़र्ज़ हो गया, अब ये फार्म भरेगा, तमाम फॉर्मेलिटी पूरी कर लेगा, तो मुमकिन है पहले हज करेगा बाद में ज़कात। आइंदा साल जब शव्वाल आ जाएगा, माल इसके पास निसाब के बक़दर मौजूद होगा, साल गुजर गया होगा, अब इसके ऊपर ज़कात फ़र्ज होगी। और ये तरतीब मुमकिन ऐसे भी हो सकती है, ऐसे भी हो सकती है, बहरहाल तरतीब के अतबार से कुछ हो, लेकिन ज़िलहिज्जा के महीने में मालदारों पर हज फ़र्ज हो जाता है। और ज़िलहिज्जा का पहला अशरा, यकम ज़िलहिज्जा से लेकर 10 ज़िलहिज्जा तक, क़ुरान ने कहा वल्फज्र वलयालिन अश्र, इन 10 दिनों की 10 रातों की अल्लाह ने कसम खाई। इसलिए हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी और दिगर हदीस की किताबों के अंदर रिवायत मौजूद है कि आम दिनों के मुकाबले में इन 10 दिनों में जितनी इबादत की जाएगी वो और दूसरे दिनों के मुकाबले में ज़्यादा सवाब के एतबार से बड़ी हुई होगी। तहज्जुद पढ़ेगा, आम दिनों के मुकाबले में सवाब ज़्यादा मिलेगा। तस्बीह पढ़ेगा, आम दिनों के मुकाबले में ज़्यादा सवाब मिलेगा। इन 10 दिनों के अंदर आमाल का सवाब ज़्यादा हो जाता है, और भी बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। 9 ज़िलहिज्जा का रोज़ा रखना भी हदीस से साबित है, और बाज़ रिवायत के अंदर यकम ज़िलहिज्जा से 9 ज़िलहिज्जा तक 9 के 9 दिनों में दिन में रोज़ा रखना और रात में इबादत करना, हदीस में इसकी तरगीब आई है और इस पर बड़े अजर व सवाब का वादा किया गया है। इसके अलावा अशरा ज़िलहिज्जा के और बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। हमको चाहिए कि इन 10 ज़िलहिज्जों के इन 10 दिनों के अंदर ज़्यादा इबादत करें।
और इबादत में से मिन जुमला चलते फिरते जो हम इबादत कर सकते हैं वह है तकबीर तशरीक का पढ़ना, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। चार दिन में तो इस तकबीर का पढ़ना वाजिब है, लेकिन इससे पहले भी चलते फिरते उठते बैठते इस तकबीर को पढ़ते रहना इन दिनों के अंदर बड़े अजर अजीम का सबब और बाइस है। ये लिहाजा चलते फिरते ये तस्बीह हम पढ़ा करें, ऐसे ही अगर मुमकिन हो सके तो रोज़े रख लें। अल्लाह ने माल दिया है तो और दिनों के मुकाबले में इन दिनों में सदका खैरात और ज़्यादा कर ले और इबादतें करते रहना चाहिए। अलबत्ता 10 ज़िलहिज्जा आने के वक्त में मालदार के ऊपर कुर्बानी करना वाजिब हो जाएगी। कुर्बानी करना ये कुरान से भी साबित, हदीस से भी साबित। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी की भी है और कुर्बानी करने की तरगीब भी दी है। और कुर्बानी न करने वाला जो साहिब निसाब और कुर्बानी न करे उसके लिए सख्त वईद है कि वह हमारी ईदगाह की तरफ ना जाए, और बहुत सारी वईदें हैं। लिहाजा वो आदमी जो मालदार हो उस मालदार आदमी को चाहिए कि वो कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी लाजमी तौर पर करे। कुर्बानी तो वाजिब है मालदार पर। मालदार कौन है? जिस आदमी के पास 52.5 तोला चांदी या उसके बकदर कीमत मौजूद हो। 52.5 तोला शहरों के एतबार से भी और वक्त और महीनों के एतबार से भी, बल्कि कभी कभी दिनों के एतबार से भी चांदी की कीमत ऊपर नीचे होती रहती है। आम तौर पर इस वक्त में 7-750 तोला इसके आसपास में बनती है, लेकिन ये कभी ऊपर हो जाती है कभी नीचे हो जाती है। फ़र्ज़ कर लो हम 1000 रुपया तोला मानकर चलते हैं, तो 1000 रुपये के एतबार से 52.5 तोला चांदी की कीमत बनेगी 52,500। लेकिन ये ऊपर नीचे भी हो सकती है, हम ये फ़र्ज़ी बात कर रहे हैं। जिस आदमी के पास 52,500 रुपया 10, 11 और 12 इन तीन दिनों के अंदर मौजूद हैं उस आदमी के ऊपर कुर्बानी वाजिब हो जाती है, उस आदमी के ऊपर लाजिम है कि वो कुर्बानी कर ले। कौन कुर्बानी करेगा? जो इन 52,500 रुपया का ख़ुद मुख्तार मालिक होगा। ख़ुद मुख्तार मालिक होने का क्या मतलब है? जैद, इसके 4 बेटे हैं, जैद ये दुकान का मालिक है, इसके 4 बेटे इसके दुकान पर काम करते हैं, न ये नौकर चाकर हैं और न ये मालिक हैं, बल्कि ये अपने बाप के मुआविन और मददगार हैं। मुलाजिम वो होता है जो दुकान खुलने के वक्त में आएगा, दुकान बंद करने के वक्त में चला जाएगा। लेकिन बाप का शरीक और बाप का मुआविन जो होता है उनके लिए टाइम टेबल कोई नहीं होता है, उनको तो हर वक्त काम करना है। अगर रात में भी ग्राहक आ जाएगा तो उनको रात को भी माल देना पड़ेगा, सामान देना पड़ेगा। लेकिन मुलाजिम 10 से 4, 10 से 8, 10 से 7 जो भी उसके लिए वक्त मुतय्यन है वो मुलाजिम अलग है, उसके लिए तनख्वाह होती है। इतने से इतने वक्त में काम करोगे और महीने के 27 दिन काम करोगे 3 दिन तुम्हारी छुट्टी होगी, या 26 दिन काम करोगे 4 दिन तुम्हारी छुट्टी होगी, ये मुलाजिम हो गया। मुलाजिम अलग है और मुआविन अलग है। हम तो मुश्तरक कारोबार की बात कर रहे हैं कि मालिक ख़ुद मुख्तार हो। बाप है इसके ये 4 बेटे या 3 बेटे या 2 जितने भी हैं, हम 4 लेकर चल रहे हैं, ये 4 बेटे इसके मुआविन हैं। अब ये बाप जितनी इसकी आमदनी आती है ये सारी की सारी आमदनी ये बाप के खाते में आती है, चाहे बाप अपने जेब में रखता हो, चाहे बाप अपनी संदूकची में रखता हो, चाहे बाप अपने अकाउंट में रखता हो। जाहिर सी बात है बेटे काम कर रहे हैं
तो काम करने वाला चाहे मुलाजिम हो चाहे बेटा हो, उसको खुश तो चाहिए। एक तो वो खाना पीना जो उसके पास है, और कुछ ना कुछ हर बंदे का जेब खर्च होता है, ख़ासकर इस ज़माने में जब मैं और आप चल रहे हैं। हो ही नहीं सकता है कि बेटा दिन में एक आइसक्रीम ना खा ले, हो ही नहीं सकता है कि एक ठंडे पानी की बोतल ना पी ले, और मोबाइल के लिए इसको रिचार्ज भी चाहिए। ये छोटे छोटे वो काम हैं, वो ज़रूरतें हैं जो इस काम करने वाले मुआविन बेटे की ज़रूरतें हैं। अब बाप ने एक अंदाज़ा लगाया, मेरे बेटे को दिन का 500 रुपया खर्चा बनता है, तो वो शाम को बेटे को देता, लो बेटा ये तुम्हारा जेब खर्च है 500 रुपया, बाकी जो घर में तुम्हें खर्चा है, ईद के लिए कपड़े चाहिए, और अगर शादी हो चुकी है तो शादी के लिए भी बाल बच्चों का खर्चा भी बाप ही उठाता है, कपड़े भी बाप ही उठाता है, बेटा बस ये साहबजादा साहबजादा है, इसको खाली जेब खर्च चाहिए। इसकी बीवी को अलग जेब खर्च मिलता है, खाने पीने की चीज़ें अलग मिल जाती है। अब कुल मिलाकर पूरे माल का मालिक बाप है, एक सूरत ये है। दूसरी सूरत ये है, और इस दूसरी सूरत की दो शक्लें हो सकती हैं। पहली शक्ल ये है कि बाप हयात है, बाप जिंदा है, और चार बेटे काम भी कर रहे हैं। महीने के बाद बाप हिसाब करता है, और जो प्रॉफिट आता है, फ़र्ज़ कर लीजिए प्रॉफिट खर्चे वर्चे निकाल कर सारी चीज़ें, प्रॉफिट आता है 50,000। अब 10,000 एक, 10 दूसरे, तीसरे, चौथे और 10 अपने, गोया 50,000 को ये 5 जगह पर डिवाइड करता है, और ये 10,000 देकर कहता है तुम्हारा खर्चा और तुम्हारा ये माल, ये तुम्हारे हवाले, तुम बीवी को 5-स्टार होटल में खिलाओ घर में खिलाओ, ये तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम बीवी को 1,000 का जोड़ा पहनाओ या 100 रुपये का जोड़ा पहनाओ, तुम जानो, तुम्हारा काम जाने। गोया काम तो एक साथ है, लेकिन महीने के बाद पैसा डिवाइड हो जाता है, और पैसे के मालिक ये बच्चे खुद बनते हैं। एक सूरत इसकी ये हो सकती है। दूसरी सूरत ये हो सकती है, बाप गुजर चुका है, खाली भाई एक ही दुकान में या कुछ भी कारोबार है उसमें मुश्तरक काम कर रहे, एक साथ काम करते, और महीने के बाद ये भी यही करते हैं, शाम को उसी प्रॉफिट में से एक जो इन्हें ज़िम्मेदार बना रखा है वो जेब खर्च देता है दिहाड़ीदार, और या महीने के बाद इस माल को 4 हिस्सों में तकसीम करके ये मालिक बना देता है। दोनों सूरतों में जब ये चारों बेटे माल के मालिक बन जाते हैं, अब इस सूरत में और पहली वाली सूरत में कुर्बानी का हुक्म अलग हो जाएगा। पहली वाली सूरत में जब खालिस जेब खर्चा देता था, बाकी माल अपने पास रखता था, तो इस सूरत में इस आदमी ये 5 में से सिर्फ बाप पर कुर्बानी वाजिब होगी, इसलिए कि इस माल में ये बेटे शरीक नहीं है। लेकिन मुमकिन है इन 4 बेटों में से एक बच्चे बेटा या तो कंजूस है या समझदार है। कंजूस इस माना कर कि गर्मी में जल रहा है लेकिन कमरे के लिए पंखा नहीं खरीदता है, कमरे के लिए कूलर नहीं खरीदता है, तो इस माना कर कंजूस है। और इस माना कर समझदार है, अगर मेरा काम पंखे से चल रहा है, हमारे मकान के 4 फ्लोर हैं, मैं सबसे नीचे फ्लोर में रहता हूँ, मेरा काम तो पंखे से चल रहा है, मुझे यहाँ कूलर लगाने की या एसी लगाने की ज़रूरत ही नहीं, लिहाजा मुझे क्यों पैसे खर्च करने, इसको कहेंगे समझदार। और चौथे फ्लोर में रहने वाला वो पंखा भी नहीं लगा रहा, वो पैसे बचा रहा, उसको कहेंगे कंजूस। किसी भी तरीके से ये बंदा पैसा बचा रहा है। देखो, कंजूसी और अपनी ज़ात के ऊपर जुल्म करना शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देती है। शरीयत ये कहती है कि तुम्हारी ज़ात का भी तुम्हारे ऊपर हक है, बल्कि अलग अलग आज़ा के एतबार से शरीयत ने कहा वाले आईनी का अलई का हक्का, तुम्हारी आँखों का तुम्हारे ऊपर अलग से हक है, तुम्हारे दिमाग का तुम्हारे ऊपर अलग से हक है। इन आँखों को 24 घंटों में से 20 घंटे पढ़ाई में लगाओगे तो तुम्हारी आँखों के साथ ये इंसाफ नहीं जुल्म होगा, तुम्हें तो तुम्हारी साइंस ने कहा कम से कम 6 से 8 घंटे सो लो, नहीं सोओगे तुम अपने साथ जुल्म कर रहे हो।
दोपहर में गर्मी कड़ाके की है और यूं ही बैठे हो पंखे के नीचे, ठंडा तेल लगाओ ये तुम्हारे सर का हक है, ठंडा पानी पी लो ये तुम्हारे तुम्हारे बदन का हक है। वली बदन का अलई का हक का आज़ा का भी का बताया और अपने बदन का भी बताया। लिहाजा अगर कोई आदमी आसाइश और आराम में रहता है तो उसका आसाइश और आराम में रहना ये कोई गुनाह नहीं है। अगर एसी लगा कर वो बिल्कुल ग्राउंड फ्लोर के अंदर भी रहता है कोई हर्ज नहीं है, हम उसको फजूल खर्च नहीं कहेंगे। बाज़ लोगों के बदन की आसाइश ऐसी होती है उनको बाहर भी गर्मी नहीं लगती है, एक बंदे को एसी के सामने बैठकर भी उसको पसीना आता है। तो तबीयतें अलग अलग होती है, मिजाज अलग अलग होते हैं। तो अगर एक बच्चे ने एक लड़के ने वो जो जेब खर्च इसको दिया था उस जेब खर्च में से थोड़ा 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 बचा के रखा है, अब जब ईद के दिन आ गए हैं और ईद के दिनों में भी इस बंदे के पास लाख रुपया जमा हो गया है, हालांकि बाप ने खाली दिया था, बाकी खर्चा बाप अलग से देता है और जो कुछ मुश्तरका कारोबार में कमाते उसका मालिक बाप अलग से है, तो वो अलग से कुर्बानी तो होगी, लेकिन एक बंदा एक लड़का या एक लड़की या बीवी, शोहर भी बीवी को जेब खर्चा देता है, वो थोड़ा थोड़ा बचा के रखती है, अगर वो अलग से अपने ज़ाती पैसों से मालदार हो गई है तो अलग से उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। लेकिन अगर अलग से उसके पास माल जमा नहीं है और कुल माल का मालिक बाप है, बेटे मालिक नहीं है, तो फिर बाप पर कुर्बानी वाजिब होगी, बेटों पर अलग अलग नहीं। लेकिन अगर अलग अलग दूसरी सूरत में हर महीने अलग कर करके हिसाब देकर ये दे दिया जाता है, ये तुम्हारे 50,000 तुम्हारे 50,000 तुम्हारे 50,000, अब तुम्हारे 50,000 मिलकर पांचों के दरमियान में 2,50,000 तकसीम हो गया, अब ये 50,000 का मालिक हो गया। अब अगर इसके पास 50-50 जमा हो गया है, अब ये मालदार कहलाएगा और मालदार की सूरत में उस पर कुर्बानी वाजिब होगी। लेकिन ऐसा मुमकिन है, इन चार बेटों में से दो की शादी हुई है, दो की शादी हुई नहीं है, जाहिर सी बात है शादीशुदा लड़के का खर्चा ज़्यादा होगा, गैर शादीशुदा का कम होगा। अब 50-50 बराबर मिल गए और कुर्बानी के दिन आ गए, दोनों छोटे भाइयों ने एक एक बकरा ख़रीद लिया और बड़े दो भाइयों ने कहा नहीं हमारे ऊपर हम नहीं लाएंगे। कहा अच्छा 50-50 हज़ार लेकर हड़प कर गए हो और डकार भी नहीं ले ली और आज के तो कुर्बानी नहीं है। हो कहेंगे ओ अल्लाह के बंदो, तुम तन्हे तन्हा हो, खाना वाला तन्हा, पहनने वाला तन्हा, मेरी बीवी है, मेरे दो बच्चे हैं, मेरे तुमसे ज़्यादा कई अखराजात है, लिहाजा 50 को मेरे साथ मेल जोल कर रहे हो ये सही नहीं है। हो सकता है इसका खर्चा ज़्यादा हो इसका कम हो, तो अब ये हो सकता है कि इन चार भाइयों में से दो पर कुर्बानी हो दो पर कुर्बानी न हो, लेकिन ये हर बंदा अपने बारे में फ़ैसला कर सकता है। हमारे माशरे के अंदर ऐसा होता है कि जो महीने की लाख रुपया तनख्वाह लेते हैं उन पर कुर्बानी वाजिब ही नहीं होती है, लाख रुपया तनख्वाह लेते हैं लेकिन उन पर ज़कात वाजिब ही नहीं होती है। वजह उसकी होती है जितना उनकी आमदनी है उतना उनका खर्चा भी है, बैलेंस कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर जो कुर्बानी वाजिब हो रही है वो बैलेंस पर है, आमदनी पर नहीं है। आमदनी पर अगर हम कुर्बानी वाजिब करार देंगे तो बंदा मकरूज़ हो जाएगा, बैलेंस होगा तो बैलेंस पर उस पर कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। वो आदमी मालदार होगा जिसके पास 10, 11, 12 इन तीन दिनों में 52,500 या जिस शहर के अंदर वो रह रहा है उस शहर में चांदी की 52,500 तोला चांदी की जो कीमत बनती होगी वो उसके पास आ जाती है, ये बंदा मालदार हो जाएगा, इसको कुर्बानी करनी चाहिए। कुर्बानी वाजिब सिर्फ अमीर पर होती है, गरीब पर कुर्बानी वाजिब नहीं होती है। लेकिन शहरों के अंदर कम, गांव देहात के अंदर गरीब लोग भी कुर्बानी करते हैं। उसकी वजह मालदारी नहीं बल्कि उसकी वजह दूसरी मालदारी, एक माल होता है कैश, दूसरा माल। गांव देहात वाले माल कैश को नहीं कहते, वो माल कहते हैं जानवरों को। तो अगर वो जानवरों के एतबार से मालदार है, मिसाल एक बंदे के पास 8-10 भेड़ बकरियां हैं,
अब 10 भेड़ बकरियां उसके पास, 10 भेड़े हैं, 10 बकरे हैं, तो 10 बकरों के साथ वैसे अगर बैंक बैलेंस उसके देखेंगे उसके पास कुछ भी नहीं होगा, लेकिन उसके पास 10 भेड़ बकरियां हैं, वो कहता है एक बकरे को मैं कुर्बानी करूंगा। वैसे अगर देख लेंगे इन सब को बेच कर तो मालदार हो जाता है, लेकिन कैश के एतबार से ये मालदार नहीं है। या गांव देहात के अंदर बाज़ मस्तूरात ऐसी होती हैं, वो बकरीद के फौरन बाद, यानी इस साल की बकरीद के फौरन बाद एक छोटा सा भेड़ू खरीदेंगी, फिर उसको पूरे साल पालेंगी पोसेंगी, जब आइंदा बकरीद आ जाएगी, माली एतबार से बैंक बैलेंस के एतबार से इस औरत के पास कुछ भी नहीं है, लेकिन इसने ये भेड़ू या ये जानवर पाला है कुर्बानी के लिए, और जब इस जानवर को कुर्बानी की नीयत से पाला है, अब ये औरत मालदार है या नहीं है इसके ऊपर लाजिम है इस भेड़ू को कुर्बान कर लेना। इसको कहते हैं नजरे मुआयन वाली कुर्बानी। इसने मुतायन किया कि इस भेड़ू को, इस जानवर को मैंने कुर्बान करना है, अब इसको कुर्बान करना है। यहाँ पर एक छोटा सा मसला, वो उमूमी तौर पर नहीं होता है, खसूसी तौर पर कभी कभार हो जाता है कि कुर्बानी के दिनों में ये कुर्बानी का जानवर गुम हो गया। शहरों में कभी कभार होता है, भेड़ू ख़रीद लिया, शहरों के अंदर जगह कम होती है, घर के अंदर रख नहीं सकते, इसने फ़र्ज़ कर लो किसी जगह पर भेड़ू रख लिया था, वहाँ वो खुल गया और खुरकल कहीं चला गया, एक दिन ढूंढ रहा, दूसरे दिन ढूंढ रहा, वो मिल ही नहीं रहा है कहीं। मालदार के लिए लाजिम है खोया हुआ भेड़ू खो गया है, दूसरा भेड़ू खरीदो और उसको कुर्बान करो। लेकिन अगर गरीब ने ऐसा किया है तो गरीब से अगर गुम हो गया है तो मिन जानिबिल्लाह हो गया, अल्लाह की तरफ से हदिया हो गया इसको। अब इसको इंशाअल्लाह इस जानवर के गुमने पर भी सवाब मिलेगा, इसके ऊपर लाजिम नहीं थी, इसने किया था अल्लाह की रज़ा के लिए। लेकिन अगर ये 12 ज़िलहिज्जा की शाम से पहले पहले असर तक ये इसके पास मिल गया, जो ही मिलेगा छुरी फेर देगा, कुर्बानी करना वाजिब होगा। और अगर इस मालदार ने गलती की हो कि दूसरा भेड़ू भी खरीद लिया, जनाइन छुवन दबन तनिशी सोन सुकुनोन, फिलहाल करो कुर्बानी, बाद वाजून बाद हिसाब, ऐसे नादान लोग होते हैं। और ये हमारे माशरे के अंदर जो काम करने के वो करते नहीं हैं, और जो करने के नहीं हैं लाख शरीयत ने लाजिम नहीं किया है उन्हीं को करने के लिए लग जाते हैं। जैसे अकीका है, बंदे की शादी हो रही है और कहता है कि मैं आज कुर्बानी नहीं करूंगा, अकीका करूंगा, बेवकूफ़ है। अकीका होता है पैदाइश के 7वें या 21वें दिन, उसके बाद कोई अकीका नहीं है, करेगा नफिल। लेकिन लोग क्या करते हैं कि एक कुर्बानी के मौके पर अकीका करते हैं, कुर्बानी छोड़ देते हैं, हालांकि कुर्बानी वाजिब होती है, गुनाह कर रहे हो, सवाब नहीं कमा रहे हो, कुर्बानी वाजिब है, लिहाजा इसको करो, अकीकों को छोड़ दो। अगर बचपन में जब आपके यहाँ बेटा पैदा हुआ अगर वसत है तो लड़के की सूरत में 2 भेड़ू कर लो, अगर नहीं है कोई उजुर ही नहीं है, नहीं करोगे कोई गुनाह आपके ऊपर नहीं होगा। तो इस गरीब ने यह किया कि एक भेड़ू गुम हो गया, इसने दूसरा ख़रीद लिया, अब वो भी मिला ये भी मिला, दोनों को ज़िबा करना पड़ेगा, लेकिन मालदार पर ऐसा नहीं होगा। कुर्बानी के दिन मुतय्यन है 10 ज़िलहिज्जा, 11 ज़िलहिज्जा, 12 ज़िलहिज्जा की ग़ुरूबे आफ्ताब से पहले पहले तक। कब करेगा, दिन हो या रात, जब मर्ज़ी हो तब कुर्बानी कर सकता है, दिन में भी कर सकता है रात में भी कर सकता है। लेकिन फुकहा ने, उलमा ने रात को कुर्बानी करना बग़ैर किसी वजह और मजबूरी के मकरूह लिखा है, और मकरूह की इल्लत यह लिखी है कि हो सकता है रात के अंधेरे में ज़िबा सही ना हो, और अगर रोशनी का माकूल इंतज़ाम हो और मसनूम तरीके से ज़िबा हो सकता हो तो फिर रात को भी मकरूह नहीं है, लेकिन अफजल और बेहतर है दिन में कुर्बानी कर ले, रात में मजबूरी में करनी हो तो कर ले। ये कुर्बानी वकालतन भी सही है और इसालतन भी सही है। इसालतन हमने खुद भेड़ू लिया, बकरा लिया और अपने हाथ से ज़िबा किया, या अपने बेटे से ज़िबा करवाया, या कसाई से ज़िबा करवाया, या मौलवी साहब जिससे मर्ज़ी, वो तो इसालतन हो गया अपनी आंखों के सामने। एक होता है वकालतन कि भाई मुझे भेड़ू मिला नहीं,
अब उसको किसी जगह से फ़ोन आ गया, जैसे आजकल बहुत सारे लोग कुर्बानी के हिस्से के लिए ऐलान निकाल देते। हमारे यहाँ कुर्बानी का नज़म है, फ़र्ज़ कर लो शहर के अंदर बकरा नहीं मिल रहा, भेड़ू नहीं मिल रहा है, तो किसी और गांव देहात के अंदर भेड़ू बकरा मिल रहा है। अब ये वहाँ पैसे भेज रहा और नाम भेज रहा है कि भाई अब्दुल्ला की तरफ से एक भेड़ू या एक हिस्सा मेरी तरफ से वहाँ कुर्बानी के अंदर डाल देना, तो वहाँ पर इसकी तरफ से वकालतन कुर्बानी करना ये जायज़ हो जाएगा। इसमें एक सूरत कभी कभी पेश आ सकती है, जैसा है कि कभी कभार हमारे यहाँ ईद पहले होती है और दिल्ली वगैरह में दूसरे दिन होती है। अब जो लोग जम्मू कश्मीर के अंदर रह रहे हैं, अगर उन्होंने अपने घर में कुर्बानी करानी है तो फ़र्ज़ कर लो यहाँ पर जुमरात को ईद हो रही है और दिल्ली में या बिहार में जुमा को ईद हो रही है, तो वो लोग वहाँ जो ये कुर्बानी यहाँ से करा रहे हैं, इनको जुमरात को कुर्बानी नहीं करानी है बल्कि जुमे को कुर्बानी करानी है। जहाँ पर कुर्बानी की जा रही है और जहाँ पर ये जानवर है तो वहाँ का एतबार होगा। जैसे बाज़ लोग सऊदी अरब में जॉब करते हैं और उनके घरवाले यहाँ रहते हैं, तो पैसे वो वहाँ से भेजता है कि भाई मेरी तरफ से यहाँ कुर्बानी कर लेना, और सऊदी में एक दिन पहले ईद हो जाती है तो यहाँ पर दूसरे दिन उसकी तरफ से कुर्बानी की जाएगी, पहले दिन नहीं कि जिस दिन वहाँ पर ईद हो रही है। कुर्बानी के गोश्त को तीन हिस्सों में तकसीम किया जाता है, एक हिस्सा अपने लिए, एक हिस्सा अपने अजीज व अकारिब के लिए, और तीसरा हिस्सा गुरबा के लिए, मिस्कीनों के लिए, बेवाओं के लिए, जो भी गुरबा की लिस्ट में आते होंगे उनमें तकसीम कर लेगा। लेकिन अगर कोई आदमी सारा माल सारा गोश्त घर में रखेगा जायज़ होगा लेकिन बेहतर नहीं। मसनून यह है कि गोश्त को तीन हिस्सों में तकसीम कर लो, चाहे तुम्हारे हिस्से में 5 ही किलो क्यों ना आया हो, उस 5 किलो को भी डिवाइड कर लो, तकसीम कर दो। शरीयत का हुक्म भी यही है और इससे आपसी में मोहब्बत भी बढ़ जाती है। कुर्बानी के जानवर की खाल, इसको भी सदका कर देना होता है, गरीब को दो, मदरसे को दो, या किसी और आदमी को दे दो, लेकिन मजदूरी में खाल को नहीं दे सकते। जिस आदमी से आपने ज़िबाह करवाया है उस आदमी को मजदूरी में आप खाल देना चाहोगे, ये सही नहीं है। और अगर कोई जगह ऐसी हो जहाँ कुर्बानी की खाल को लेने के लिए कोई तैयारी नहीं हो, जैसे हमारे यहाँ है आजकल कि कुर्बानी के खाल की कीमत ज़ीरो हो चुकी है, कुछ भी कीमत नहीं है। अब जो लोग लेते थे वो कहते हैं बोझ, मेहनत ज़्यादा नफ़ा कम, जैसे तुम जानो तुम्हारा काम जाने, तो इस कुर्बानी की जानवर को खाल को ज़िबाह कर दे। हम गलतियाँ कर जाते हैं और कभी कभी ईज़ाए मुस्लिम के साथ ईज़ाए इंसानियत भी करते हैं, ईज़ाए मुस्लिम भी करते हैं। क्या हम जानवर को ज़िबाह करेंगे अपने घर के बाहर में या ज़िबाह खानों के पास में, खून भी नालियों में बहाएंगे, गलाजत भी नालियों में बहाएंगे और सारी गंदगी नालियों में बहाकर और पूरे महल्ले के अंदर बदबू फैलाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि हमारे महल्ले के अंदर सिर्फ मुसलमान रहते होंगे, हो सकता है दूसरे मज़हब के लोग भी रहते होंगे, और ज़रूरी नहीं है कि हर बंदा आपकी इस गंदी हरकत को पसंद कर लेगा, ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। इस्लाम ने नज़ाफत भी सिखाई है और इस्लाम ने दूसरे लोगों का इकराम और एज़ाज़ भी सिखाया है। कभी कभी कुछ लोग कहते हैं कि तुम ऐसी बातें करते हो, बुज़दिली, बुज़दिली अलग होती है और इस्लाम का हुक्म इस्लाम का कानून अलग होता है। बाज़ लोगों का, चाहे वो मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम हो, उनको बहता हुआ खून उनकी तबीयत बर्दाश्त नहीं करती है। एक आम आदमी के सामने आप जानवर को ज़िबा करोगे का ना मुझे कुछ होता है, हालांकि मुसलमान होता है, ये तबीयत की बात होती है। जब खुले आम नालियों में इस तरह से गंदगी फैलाएंगे तो इस तरीके से इस्लाम बदनाम होता है, इस्लाम यही गंदगी सिखाता है। लिहाजा जब हम जानवर को ज़िबा करें ऐसी जगह पर कि हमारी वजह से हमारे अतराफ में गंदगी न फैले, और ऐसे ही कुर्बानी की खाल को यूं ही गली कोचों के अंदर फेंक दिया जाता है, वैसे ये कुर्बानी की खाल है, इसका इज्जत और एहतराम करना चाहिए। इसलिए कि कल क़यामत के दिन कुर्बानी का जानवर के बाल जितने होंगे ये अपने खून बाल खुरों के साथ आ जाएगा हमारे नामे आमाल को बढ़ाने के लिए।
जब ये बाल भी हमें नेकी का काम देंगे तो इस खाल को बर्बाद कर लेना या इसकी बेहुर्मती कर लेना यह हमारे लिए हरगिज मुनासिब नहीं होगा। या यूं ही तवी के अंदर यूं बहा देना जिससे तवी के अंदर बदबू पैदा हो जाए, नाले के अंदर बदबू पैदा हो जाए, ऐसा भी नहीं करना चाहिए, बल्कि खड्डा खोद कर गंदगी को उसके अंदर डाल देना चाहिए ताकि हमारी नज़ाफत और हमारी इस्लाम की शनाख्त बाकी रहनी चाहिए। इसको एहतियात भी कहेंगे और इसको इस्लाम की तालीमात भी कहेंगे। बाज़ लोगों का काम होता है जो काम करने के होते हैं वो करते नहीं हैं और जो नहीं करने के होते वो करने लग जाते हैं। बहुत सारे लोगों का आज सोशल मीडिया के दौर में कभी बकरे को लेकर दिखाएंगे, कभी भेड़ों को लेकर दिखाएंगे, स्टेटस रखेंगे, ज़िबा कर रहे उसकी वीडियो बनाएंगे और फेसबुक पर चढ़ाएंगे। यह हराम और नाजायज़ तो नहीं है लेकिन यह एहतियात के ख़िलाफ़ है। क्या ज़रूरत है? इसमें दो नुकसान है, एक तो अमूमी नुकसान है, दूसरा दिखलावा भी है और दिखलावे से शरीयत ने मना किया है। हदीस के अंदर आता है जिसने किसी के लिए कोई नेक काम किया होगा कल क़यामत के दिन इसको इस नेक काम का कोई बदल नहीं मिलेगा। इसमें दिखलावा भी होता है और दूसरी चीज़ें भी सामने आ जाती है, लिहाजा दिखलावे वाला काम हरगिज़ नहीं करना चाहिए। जानवरों को सोशल मीडिया पर हरगिज़ हरगिज़ शेयर नहीं करना चाहिए, ये पर्दे की चीज़ है, पर्दे के। हाँ, जहाँ पर जो काम शरीयत का हुक्म करना है उसको करने के लिए कहा जाएगा फिर उस वक्त में बुजदिली नहीं दिखानी है। ज़बरदस्ती आपको कोई रोकता है आप भेड़ू ज़िबा नहीं कर सकते हो, इस वक्त अपनी हिम्मत दिखाओ कि भेड़ू ज़िबा करना ये मेरे लिए ज़रूरी है, ये क़ुरबानी है, ये इस्लाम का हुक्म है, ये शहार है, ये काम करने से कोई रोकता है फिर बुजदिली नहीं दिखाओ, फिर हिम्मत दिखाओ, फिर जुरात दिखाओ, ये शरीयत का हुक्म है। कभी कुरान के ऊपर बात आती है, कभी मदारिस के ऊपर बात आती है, कभी मसाजिद के ऊपर बात आ जाती है, बिला वजह ये काम किए जाते हैं, वहाँ पर मुसलमान बुजदिल बन जाता है, वहाँ कोई आवाज़ नहीं। मदारिस बंद कर दो, कुरान की तालीम बंद कर दो, हदीस की तालीम बंद कर दो, मस्जिद को बंद कर दो, मस्जिद के लिए ये काम, वहाँ पर तो मुसलमान बुजदिल बन जाता है, वहाँ दिखलावा कोई नहीं, वहाँ हिम्मत कोई नहीं, वहाँ जुरत कोई नहीं। ऐसे काम में जुरत दिखानी होती है, ऐसे काम में हिम्मत दिखानी होती है, लेकिन अमन के साथ, शांति के साथ, कानून के दायरे में रहकर अगर हमारे ईमान पर, हमारे कुरान पर, हमारी तालीमात पर कोई रोक लगाने की कोशिश करता है, आईन ने जो हमें इजाज़त दी है उस आईन की हिकमत को, पासदारी को सामने रखते हुए हमें अपनी हिम्मत का मुजाहरा करना चाहिए। लेकिन बिला वजह के वो काम करने चाहिए जिसकी इस्लाम ने न इजाज़त दी हो और न उसका कोई फ़ायदा हो, ऐसा काम नहीं करना चाहिए। लिहाजा कुर्बानी के जानवर को ज़िबा करते हुए या कुर्बानी की खाल और गोश्त को यूँ तकसीम करते यूँ फेसबुक पर और स्टेटस पर और यूँ ही यूट्यूब पर चढ़ाना ये अकलमंदी नहीं, ये बेवकूफ़ी वाला काम है, लिहाजा इससे बाज आना चाहिए। ठीक इसी तरीके से 9 ज़िलहिज्जा की फजर से लेकर 13 ज़िलहिज्जा की असर तक तकबीर तशरीक़ पढ़ना ये वाजिब है। मर्दों को ज़ोर से और मस्तूरात को आहिस्ता से अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, ये 9 ज़िलहिज्जा यानी हमारे लिए ये आने वाला बुध है, बुध की फजर से लेकर 13 ज़िलहिज्जा की असर तक इसको बुलंद आवाज़ से मर्दों को पढ़ना चाहिए और आहिस्ता आवाज़ से औरतों को पढ़ना चाहिए। अल्लाह पाक मुझे आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तकबीर नारे तकबीर, नारे तकबीर।